यह नौकरानी अपने मालिक के बच्चा को चुराकर वॉशिंग मशीन में डाल देती है। तभी मालकिन आकर कहती है, कांता मैं मार्केट जा रही हूँ, तुम मेरी मुन्ना का ख्याल रखना। नौकरानी कहती है, ठीक है आप जाइए, मैं मुन्ना का ख्याल रखूंगी। मालकिन के जाने के बाद नौकरानी बच्चा को मशीन से बाहर निकलती है। अभी वहाँ पर मालिक आकर कहता है, मेरी बीवी मार्केट चली गई है, जल्दी तुम बच्चा को मुझे दो। नौकरानी कहती है, साहब ये बच्चा आपका है, लेकिन आप इसके साथ इतना गलत क्यों कर रहे हैं? तो मालिक बच्चा को छीन कर कहता है, ऐसा बच्चा तो मैं बहुत सारा पैदा कर लूंगा, लेकिन जो इसको बेचकर पैसा मुझे मिलेगा वह मैं पूरी जिंदगी में नहीं कमा पाऊंगा। तुम चिंता मत करो, तुम्हारे हिस्सा का पैसा मिल जाएगा। यह लड़का अपने बच्चा को लेकर जाता है और एक औरत को देकर उससे एक बैग पैसा लेकर अपने घर की ओर निकल जाता है। घर आकर देखता है कि वह औरत उसके घर आ चुकी थी। फिर उसकी बीवी उसको एक जोरदार का थप्पड़ मारकर कहती है, ये काजल मेरी फ्रेंड है और ये तुम्हारी पूरी सच्चाई मुझको बता दी। और आगे जो लड़के के साथ होता है देखने से पहले वीडियो को लाइक करके कमेंट में जय श्री राम लिखें। फिर बच्चा को लेकर अपने पति को हमेशा के लिए थाने में भिजवा देती है।